दोस्तों वीडियो बहुत अच्छे देखते जाइए। सदाब भाई आ गए हैं अब। लाओ जी हमें भी खिला दो जलेबी। सदाब भाई को भी जलेबी खिला हम दो भी यार। खा लेंगे भाई। लो जी। सुना बहुत ताकत है जलेबी में। कितने पैसे हो गए भैया? अरे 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 भाई कोई बात नहीं, हम दे देंगे आपको पैसे। चाहिए सदाब भी पैसा आपका दे कोई देंगे। बात जाइए नहीं, आप जाओ आप भाई, हम दे देंगे पैसे। एकदम जाइए सदाब जी आपका ठीक पैसा है। देंगे। लो भाई 10 उनके ले लो, 10 हमसे ले लो, 20 हो गए। 2500 रुपये हो गए। 2520 2500 दे दे। 600